जुपिटर में है जो कि काफ़ी ज़्यादा गंदा साउंड आ रहा है 125 सीसी में, जो कि इस तरह की प्रॉब्लम आपके पास आ रही है तो पूरा वीडियो देखना है एंड तक देखना, जो कि इसका साउंड आप देख सकते हो किस तरह का साउंड आ रहा है। भाई मेरे YouTube चैनल को देखते हो, अगर आपने मेरी वीडियो को शेयर किया होगा, जो कि आपने देखा होगा, जो कि मैंने एक वीडियो बनाई थी BS6 बाइक की TVS की PDF फाइल कैसे लें, ठीक है। तो उसमें मैंने क्या किया था, उसमें मैंने पैसे बताए थे और मैंने उसमें बताया था कि आपको इस तरह से वीडियो को शेयर करना है और इस तरह से आपको PDF फाइल मिल जाएगी। जो शेयर की उसको मैंने PDF फाइल दी, जिसने भाई ने पैसे से ली उसको भी मैंने PDF फाइल दी, ठीक है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, जो भाई ने पैसे से ली और वीडियो शेयर करने से ली PDF फाइल, तो उनका मैं क्या करूँगा, उनका मैं ग्रुप बना रहा हूँ अलग से, ठीक है। तो व्हाट्सअप ग्रुप बना रहा हूँ, उसमें क्या करूँगा मैं, जो भाई कंपनी की तरफ से कोई भी प्रॉब्लम आती है PDF फाइल की, तो मैं क्या करूँगा उसमें सेंड कर दूँगा, जो कि भाई मेरे साथ जुड़े होंगे, जिसने वीडियो को शेयर किया होगा, ठीक है। और दूसरा, जिस वीडियो को भाई ने वीडियो फाइल पैसे से ली है, उनको मैं व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन कर रहा हूँ, ठीक है। उनको क्या करूँगा मैं, जो भी मेरे पास कंपनी के थ्रू से कोई भी PDF फाइल आती है, किस तरह की भी PDF फाइल आती है, मैं क्या करूँगा उसमें शेयर कर दूँगा, जो कि आप TVS की प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट आप निकाल सकते हो। जो कि कभी कभार होता है मैं वीडियो नहीं बना पाता PDF फाइल की, तो मैं क्या करूँगा वहाँ से सारी जो PDF फाइल आती हैं, डाउनलोड होती हैं, जो भी अपडेट करते हैं कंपनी की तरफ से जो भी अपडेट होती है, तो मैं वीडियो बना नहीं पाता। जो कि छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन होती हैं वो आपको मैं नहीं दे पाता, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, जो जो भाई ने वीडियो शेयर करके या पैसे से लिए उनको मैं जोड़ रहा हूँ ग्रुप में, उनको मैं फ्री में दूंगा। अगर आपको लेना चाहते हो तो उस वीडियो को जाकर दे सकती हो, लिंक मैं उस वीडियो को दे दूंगा, वहाँ से आप वीडियो को शेयर करके भी ले सकते हो और वीडियो को पैसे से भी PDF फाइल ले सकते हो। बस मैसेज करना है आपको, क्या करना है, व्हाट्सएप पे मेरा नंबर मैं नीचे दे दूंगा, बस मैसेज करना है आपको और कुछ नहीं करना। मैं आपको प्राइस बता दूंगा कितना प्राइस है, ठीक है। अगर आपको वीडियो शेयर करने के लिए नहीं है तो आपको मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है आपको क्या करना है, वो सबको मैंने उसमें बताया हुआ है। तो मैं बात, जो 125 सीसी की जुपिटर है उसमें काफ़ी ज़्यादा साउंड हो रहा है, जो कि आज मैं बात करूँगा उसका साउंड की प्रॉब्लम का कैसे सोल्यूशन निकालोगे। बिना इंजन खोले आपको पता करना होगा किस तरह की आवाज़ आ रही है, जो कि आप पता कर सकते हो। जो कि इस वीडियो बताऊंगा, जो कि आपको उसका साउंड भी सुनाऊंगा और आपको लाइव भी दिखाऊंगा कि किस तरह से प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट निकालना पड़ता है, जो कि अगर आपके पास ऐसी प्रॉब्लम आती है तो, ठीक है। तो अब मैं चलता हूँ वीडियो की तरफ, जो कि आपको साउंड सुना रहा हूँ, तो उसके बाद मैं इसको आपको बताऊंगा कि इसमें किस चीज़ की साउंड है, वो भी आपको आगे बताऊंगा। तो वीडियो को देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास जुपिटर 125 सीसी, जो कि इसका साउंड आपको मैं सुनाता हूँ किस तरह का साउंड है। तो यहाँ पर स्कूटी स्टार्ट होती है। अब मैं बात कर लेता हूँ भाई इसकी साउंड की, जो कि इसका साउंड है टेमी चैन का, जो भी आपको लाइव प्रूफ आके दिखाऊंगा। अगर आपको भाई कोई भी अलग साउंड लग रहा है तो भाई कमेंट करके जरूर बताना, जो कि मैं इसको खोल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसका कवर ओपन किया तो आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए टेमी चैन हमारी कितनी लूज है, यहाँ पर देखिए किस तरह से हिल रही है। अगर आपकी ऐसी तरह से टेमी चैन किसी भी बाइक या स्कूटरी में इस तरह से लूज होगी तो आपका टेमी का साउंड, जो टेमी चैन का साउंड आपको आएगा। दूसरी एक और बात बता देता हूँ, अगर आपके पास ऐसा टेमी चैन का साउंड आ रहा है तो आप टेंशनर को भी टैट करके प्रॉब्लम का सॉल्व कर सकते हो, लेकिन इसमें टेंशनर की जो लेंथ है वो कम हो चुकी है, ठीक है। तो इसमें न्यू टेमी चैन डालेंगे।